गाइज वेलकम बैक टू माई व्लॉग। आई होप कि तुसीं सारे वधिया होवोगे तो मैं भी वधिया ही हाँ। अज असीं एक नवा व्लॉग शूट करन जा रहे हैं जो कि असीं साडे घर एक मुंडा ने जसदीप उहदे नाल प्रैंक करन जा रहे हैं। कल रात की बहुत ज़्यादा स्नो पई, मैं क्लिप ला देंगा रात की, मैं लई सी क्लिप। तो असीं उहदी गड्डी दब्बन जा रहे हैं स्नो ते, पूरी गड्डी स्नो नाल दब दांगे तो देखते हैं, मज़ा बहुत आएगा फिलहाल क्योंकि वेले सी घर छुट्टी सारे मैं कुछ ना कुछ तो करिए, गड्डी दब देंगे इस तो चंगा। बड़े नो व्लॉग तो देखो, बहुत ही मज़ा आएगा। तुहानूं मिलते हैं असीं फिर व्लॉग के एंड च। बाय। ये गड्डी करती है जी, हुण असीं एक नवा प्लान बनाया कि असीं गड्डी दबनी है जी ये वाली, ते ट्रैक्टर वाला बंदा असीं बुला लिया। इत्थे देखो सारी गड्डी दबांगे। जान दो अगे। Yeah, just pull that back and just throw it over. Okay. You can also take from here. Yeah. कर रहा है। तो बाहर ना आ जाए यार। नहीं आएगा, नहीं आएगा। ये मैंने लगे कट रहा है। नहीं करेगा, पहले पहले कच्ची तो करे। साइड हो जाए, वर्क भी करेगा। पीछे पीछे बहुत कट्ठी कर रहे हैं यार, कट्ठी तो होनी चाहिए। हाँ नहीं कर रहा है कट्ठी, वो कर रहा है। मैं तुम कह रहा ना तो वीरो रोड से भी छटेगा वर्क में गल से। पागल हो जाएगा, पागल हो जाएगा तो क्या है, पागल हो जाएगा तो क्या है। साइड की है पासों में तो सारी खड़ेगा, देख लो सारी खड़ेगा, नहीं खड़ेगा नहीं, उसने साइड की है। जानिए क्या कर रहा है, मैंने आप नहीं समझ आ रही। बोल क्या आसो, जा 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 जा, रुक जा दिख रहा है करता क्या। मैं तो बोल रहा हूं, बोल ਅਸੀਂ क्लियर नहीं करना चाहते, भरना चाहते हैं। यार ये गड्डी आ रही है, पिछू सबर तो करो। देखो जी ये तो नहीं निकल सकती। लेट्स सी आगे क्या होता है।
ਚਲੋ ਮੁੰਡਿਓ ਆ ਜਾਓ, ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ। ਆ ਜਾਓ ਸ਼ਤਾਨੂ, ਚਲੋ ਸ਼ੇਰੋ ਆ ਜਾਓ, ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ। ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਉੱਥੇ ਵੇਟ ਫॉर द एक्शन पार्ट 2। सारे आने लगे बाहर। मोमेंट ऑफ ट्रुथ। साला बर्फ बन गई पत्थर। कौन है डंगर? असली गल ते आनी वैसे डंगर कौन है? लिया काटा काटा से दे काटा मुझे नहीं लगता से काटा 4 जो ले आयो। आटा वाटा साटा वीडियो ऑन है आईपैड लेके आओ। ओ ऑनलाइन चलो ना बैटरी आईपैड भी लाओ। स्टार्ट करी, पीछे पीछे आ जाएगी। ये रूम है सालिया सारा। स्टार्ट कर, पीछे कर, रिवर्स पा। आईपैड के वेयर बढ़ दी दे ऊपर बैठे मैं दिमाग से खुलेगा लाओ ने यार, लाओ यार ये गल ना करे करो, मैं थोड़ा कोई काम नहीं करना फिर पैंट चले। गाड़ी तो पूरी तहस नहस लागत है। इनका होगा बहू। वो गड्डी दफनाओगी दी, ओ मारा साडी गड्डी दफनाओगी मुंह से। ओए पता ही नट लगे ना नीचे, वो देख फिर टूट गई थी अपनी। नट लगे थे ना, आओ ये नट लगे थे ना। दुआ शवल आओ। दुआ शवल आओ तो नहीं होना ले रहा अभी। ले आए। चले तो बहुत गंदी सुना है। कर शाबाश। ये मतलब पैसे ट्रैक्टर मंगा के सटाई दी है पैंच। ट्रैक्टर ने की पता ही यो ਹੁੰਦਾ ਤੇਰਾ ਹੈ बर्फ लगी। ये वाला की है पता नहीं लगे वही कर रहा है चीज़ां नहीं कर ओए नहीं के काटा मार काटा काटा नहीं कटा ब्रश ओ दुआ रख दे साइड पर। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵਲੌਗ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ ਹੋਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਆਇਆ ਹੋਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਵਲੌਗ ਬੜੇ ਲੇਟ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਤੇ ਹੀ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਵਲੌਗ ਪਾਉਣ ਦਾ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕੰਸਿਸਟੈਂਟ ਰਹਿਣ ਦੀ। ਤੇ ਜੇ ਵਲੌਗ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਨਵੇਂ ਵਲੌਗ ਤੇ। ਬਾਏ। Ao pediu de